जनशक्ती न्यूज जनतेसाठी जनतेसोबत सोलापूर शहर आणि जिल्ह्यातील अनेक मुस्लिम भाविक यंदा हज यात्रेला जाणार आहेत दरवर्षी सौदी अरेबिया देशातील मक्का मदिना येथे जगभरातून हजारो भाविक दाखल होतात विविध देशातील नागरिकांच्या संपर्कात आल्यानं भारतीय मुस्लिमांना संसर्गजन्य आजार होण्याचा संभाव्य धोका टाळण्यासाठी एमआयएम मेडिकल विंगतर्फे हज यात्रेला रवाना होण्यापूर्वी विविध प्रकारची औषधं वाटप करण्यात आली सोमवारी दुपारी सोशल हायस्कूल येथे औषध वाटप करत हज यात्रेसाठी आल्या सोलापूर शहर आणि जिल्ह्यातून जाणाऱ्या हज आयोजित करण्यात आलेल्या मेडिकल कॅम्पमध्ये औषधे वाटप करण्यात आली ही शिबिर यशस्वी करण्यासाठी याकुब शेख पालेखान पठाण आदींनी परिश्रम घेतले सोलापूर शहरात औषध प्रतिनिधी म्हणून काम करणाऱ्या विविध मेडिकल रिप्रेझेंटेटिव्ह यांनी एकत्रित येत एम आय मेडिकल विंग स्थापन केली आहे हाजी भाई शाब्दी यांचा या मेडिकल विंगला मोठा पाठिंबा आहे एम प्रणित मेडिकल विंग शहरात विविध सामाजिक कार्यक्रम घेत असते याबाबत याकूब शेख यांनी अधिक माहिती दिली मेडिकल विंग और हाजी शाब्दी एज्युकेशनल वेलफेअर ट्रस्ट सोलापूर जाणीवसे हर साल के मुताबिक इस साल भी सालाना हाजी मेडिकल किट के रखा गया है जिसमें तकरीबन 700 सौ मेडिकल हाजियों को मेडिकल किट जाती है उसकी एक नॉमिनल फीस जो नहीं के बराबर हमारे टीम की तरफ से ली जाती है और साथ में इसमें तकरीबन पंद्रह दवाई रहती है जो चालीस दिन के दौरान हाजियों के इस्तेमाल में आती है जहाँ ज़रूरत होती है और ये हमारे मेडिकल विंग तकरीबन 10 साल से शोलापुर शहर में अपने सोशल वर्क से सामाजिक सतह पर सोशल वर्क करते जा रही है और इस बार भी 700 लोगों को दवाई का इंतज़ाम हमारी एम मेडिकल विंग हुज्जाज कमेटी शहर शोलापुर के साथ में मिलकर काम करी हाजी फारूक शाब्दी साहब इनके अध्यक्षता में ये प्रोग्राम यहाँ सोशल उर्दू हाई स्कूल में हुआ जिसमें हाजियों के लिए मेडिकल किट कैम्प के लिए काफ़ी पूरे टीम ने मेहनत की मेडिकल विंग ने की हमारी अमन की पूरी टीम ने की हमारे पूरे सीनियर मजलिस के जो रुफका है जो जिम्मेदार है पदाधिकारी होने की हाजी उस्मान जमादार सर की निगरानी में ये प्रोग्राम हुआ और हज यात्रे साठी गेलेल्या हज यात्रे करून औषधांचा तुटवडा भासू नये यासाठी औषधे वाटप करण्यात आली ज्या हज यात्रे करून औषधे मिळाली नाहीत त्यांनी एम आय एमचे संपर्क प्रमुख पालेकान पठाण आणि याकुब शेख यांच्याशी संपर्क साधावा असे आवाहन करण्यात आले आहे ये बहुत ज़माने से मैं सोचता तकरीबन 36 साल से मैं हज के कैंप लेता हूँ लेकिन उस वक्त तो कोई आते थे नहीं कैंप होता नहीं और दवाएँ होते थे बड़ी मुश्किल होती है वैसे भी मैं मेडिकल लाइन में ही था सऊदी में वहाँ पर दवाएँ बड़ी महंगी रहती हैं और एक गोली दो गोली अपने पास मेडिकल में देते हैं वहाँ एक पूरी स्ट्रिप लेनी पड़ती है पचास रियाल मिलते हैं पचास रियाल बोले तो अपने यहाँ के अब मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी फाइव से साढ़े बारह सौ आज ही जाता है लेने के लिए कीमत सुन के वापस आ जाता है अपॉइंटमेंट की ज़रूरत होती है हम चाहते थे लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये जो ग्रुप है जिसके अंदर यमार लोग हैं और फ़िक्रमंद भी लोग हैं ये इन्होंने तीन साल हुआ ये शुरू किया वैसे भी अगर ऐसे मेडिसिन देखे तो बहुत ज़्यादा कीमत है उन्होंने ये खिदमत बोलकर ख़िदमत से खुदा मिलता है इसलिए उन्होंने ये तीसरा साल है शुरू किया अल्लाह ताला इनके जान माल में बरकत अता फरमाए हमारे शाबजी साहब भी उनके सदर भी हैं इनके मेहनत भी करते हैं अल्लाह इनके जान में माल में बरकत अता फरमाए और इसके लिए जितने भी जो लोग लिए हैं और नए लिए इनसे रबता क़ायम करें इससे ले लें और ये हेल्थ इसलिए ज़रूरी है कि वो पहले बोलते थे हेल्थ इज़ वेल्थ अभी एक जगह पड़ा हेल्थ इज़ मोर देन वेल्थ ये कब समझते हैं वहाँ जाने के बाद गर्मी की चीज़ें मैं देखा उसके अंदर क्या क्या है पूछा तो सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं अल्लाह ताला हम सबको ये ऐसी खिदमत करने की तोफ़ी का दा फरमाएँ अरहमान